भाई अभी पीछे जो है ना पेट्रोल पंप पे मुझे एक ट्रक वाले ने बड़ी सही बात कही, वो सुन के मुझे बड़ी हंसी आई। उसने मुझे बताया कि यार ऐसा होता है कि हमारे ट्रक की जो कीमत होती है वो करीब करीब होती है 35 से 40 लाख रुपए, और हम पेट्रोल पंप पे जाते हैं तेल भरवाने के लिए, और हम तेल भी भाई कम से कम 10-10, 20-20 हजार रुपए का तेल भरवाते हैं। और पेट्रोल पंप पे जो काम करता है वो बंदा हमसे कहता है भाई नीचे उतर के आ, इसका ढक्कन खोल। और वहीं पे कोई अगर गाड़ी लेके जाता है बंदा, कोई कार, वो भले ही ऑल्टो लेके जा रहा है टूटी फूटी 10 साल पुरानी, और उसको बोलेगा हाँ जी सर कितने का डाल दूं, उसका ढक्कन भी खोलेगा, उसको सब कुछ